हाय एवरीवन दोस्तों आज फिर से आपका एक नई वीडियो में स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वीएन ऐप के बारे में। वीएन ऐप में बहुत सारे अपडेट आए हैं और मैं बताता हूँ वीएन ऐप में क्या क्या फ़ायदे होने वाले हैं। दोस्तों बहुत सारे दोस्त हैं जिनको बहुत प्रॉब्लम आ रही है और ज़्यादातर प्रॉब्लम किस में आ रही थी उनको, वीएन ऐप में जो है वॉइस प्रॉब्लम। जो म्यूज़िक जब भी ऐड करते थे उस टाइम उसको वॉइस नहीं आती थी, वो भी दिखाएंगे आज हम आपको। तो वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। देखो दोस्तों, वीएन ऐप में जो है वॉइस प्रॉब्लम बहुत सारे दोस्तों को है, क्योंकि जब भी वो म्यूज़िक ऐड करते हैं जहाँ यूट्यूब से वो म्यूज़िक में ये डाउनलोड करते हैं फिर वो ऐड करते हैं वीएन ऐप में, वहाँ पे वॉइस नहीं आती है। तो आज हम दिखाएंगे आपको कि कैसे वो आएगी और नई अपडेट है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। अगर इस वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और बेल आइकन को भी दबाना। जो भी वीडियो यहाँ से हम अपलोड करेंगे तो आप तक पहुँचती जाएंगी दोस्तों चलते हम टाइम ज़ाया करने के बिना वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों देखते जाइए आज क्या मज़ा आने वाला है वीडियो को। तो हम जाएंगे दोस्तों कहाँ, वीएन ऐप में। वीएन ऐप में जाने के बाद देखो दोस्तों, वीएन ऐप में जाने के बाद अब क्या करना है आपको। देखो दोस्तों, आपको जो है यहाँ पे प्लस वाला आइकन दिख रहा होगा, तो इस पे जो आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब देखो दोस्तों, यहाँ पे जो है न्यू प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन जो है इसको जो आपको यूज़ करना है, क्योंकि इसको जब दबाओगे फिर जाके न्यू प्रोजेक्ट आपका स्टार्ट होगा। क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन का काम नहीं है, न्यू प्रोजेक्ट मतलब इसमें जो वीएन ऐप में न्यू प्रोजेक्ट जब भी आप एडिटिंग करने वाले हो तो उस टाइम जो आपको वहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट, इसलिए इस पर क्लिक करना है कि यहाँ पे जो आपको न्यू एडिटिंग के लिए आपको जो भी वीडियो बनाई है क्लिप्स, तो वो जो ऐड करने हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या कर देना है, यहाँ पे आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप क्या करना है दोस्तों, यहाँ से आपको कोई सी वीडियो जो यहाँ से आपको उठा लेनी है। क्या करना है दोस्तों, कोई सी वीडियो भी आपको यहाँ से उठा लेनी है। ठीक है दोस्तों, देखते जाए आप वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों, क्योंकि वीडियो को एंड तक देखोगे फिर जाके आपको इस वीडियो का फ़ायदा होने वाला है। तो अब देखो दोस्तों, हम यहाँ पे आ गए। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट वाला ऑप्शन है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखो दोस्तों, यहाँ पे जो है आपकी जो ये वीडियो आ गई है, इस वीडियो को आपको क्या करना है, इस वीडियो को जो है आपको यहाँ पे ये इसकी जो ऑडियो है, जो वॉइस है, उसको आपको कट कर देना है। कट करने के बाद देखो दोस्तों, यहाँ पे जो आपको मेन चीज़ मिलने वाली है, यहाँ पे बहुत फायदा होने वाला है वीडियो को। तो वीडियो को हम दिखाते हैं आपको, एंड तक देखना दोस्तों। देखो दोस्तों, अगर आपने कोई म्यूजिक ऐड किया है, क्या म्यूजिक ऐड किया है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको देखो आजकल जो है यहाँ पे प्रॉब्लम उतनी खास नहीं है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए आप वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। ठीक है, देखो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि वीडियो को बहुत फायदा होने वाला है। तो देख लीजिए आप वीडियो को एंड तक। हम दिखाते हैं आपको कि इसकी वॉइस जो आप ऐड कैसे करोगे, क्योंकि म्यूजिक जब भी डाउनलोड करते हो तो आपकी वॉइस नहीं आती है। ठीक है दोस्तों, तो आपको यहाँ से कट करना है। कट करने के बाद अब देखो दोस्तों, यहाँ पे जो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है यूट्यूब पे जाने के बाद अगर आपको कोई जोक या कोई भी पसंद आता है तो उसको डाउनलोड करना चाहते तो उस पर हम वीडियो नहीं बना सकते, क्योंकि वहाँ पे कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, इसलिए हम उसकी वीडियो नहीं दिखाते हैं। आपको तो पता ही होगा जो वीडियोमेट में आप डाउनलोड करते हो क्या। तो हम दिखाते हैं अब आपको, जब भी आप वीडियो डाउनलोड करते हो तो आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पे। देखो यहाँ पे दोस्तों जाना है, यहाँ पे फाइल में आपकी वीडियो ये म्यूजिक आ जाएगा। म्यूजिक में डाउनलोड करते हो म्यूजिक आपका यहाँ पे आ जाएगा फाइल में। तो फाइल में आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक कर देना, जो फाइल वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे जो आपको मेन चीज़ है, यहाँ पे आपका ऑडियो वाला ऑप्शन दिख रहा है ना दोस्तों, ऑडियो वाला ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखो दोस्तों, यहाँ पे जैसे मैंने ये जो है म्यूजिक किया है यहाँ पे डाउनलोड, तो इसको आपको क्या करना है, यहाँ से आपको रीनेम चेंज कर देना है। क्या करना है, इसका जो रीनेम है ना दोस्तों, ये जो रीनेम को आपको चेंज कर देना है। अगर नहीं भी करना चाहते तो कोई वीडियो होती है ना, कोई भी मतलब शॉर्ट्स वीडियो, तो वो जो है उसमें नहीं आता है, तो वो भी दिखाते हैं। इस पे हम जो है रीनेम चेंज करना है, जिस पे नहीं आता है। तो जिस पे आता है, ये मतलब जिस पे म्यूजिक ऐड हो के वॉइस आती है, उसकी ज़रूरत नहीं है मतलब ये रीनेम चेंज करने का। देखो दोस्तों, ये जो मैंने डाउनलोड किया, इस पे जो है रीनेम चेंज भी नहीं करोगे तो तब भी आपकी म्यूजिक जो है म्यूजिक की वॉइस आएगी वीएन ऐप में। देखते जाए, हम दिखाते हैं अब आपको, एंड तक देखना वीडियो को। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे हम जाते हैं वीएन ऐप में। वीएन ऐप में जाने के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने ये जो दिखाया हुआ है, तो इस पे आपको क्या करना है। अब यहाँ पे जो है मेन चीज़ क्या है, यहाँ पे आपका जो यहाँ पे प्लस वाला आइकन जो है, यहाँ पे म्यूजिक वाला आइकन भी दिख रहा है, इसके साथ में प्लस वाला आइकन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे 3 ऑप्शन आते हैं। पहला आता है म्यूजिक वाला, फिर आता है आपके पास इफेक्ट वाला, फिर आता है रिकॉर्डिंग वाला। यहाँ पे जो है आपको क्या कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पे जो आप यहाँ पे अगर इफेक्ट डालना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से डाल सकते हो। अगर आप वॉइस रिकॉर्डिंग, क्योंकि आपने कोई वीडियो बनाई है, मिनी व्लॉग बनाया, आप डायरेक्ट वॉइस रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो यहाँ से आप वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हो, जो ये रिकॉर्ड वाला ऑप्शन दिया है। तो हमें वहाँ पे नहीं जाना है, हमें क्या करना है, यहाँ पे जो म्यूजिक वाले ऑप्शन पे जाना है। म्यूजिक वाले ऑप्शन पे जाने के बाद अब क्या करना है आपको दोस्तों, यहाँ पे जो है 2-3 ऑप्शन आते हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे जाना है। ये देखो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन भी है, यहाँ पे आपको म्यूजिक
माई म्यूजिक वाला ऑप्शन है, तो आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे 2-4 ऑप्शन दिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे ये दिख रहा है फॉर्म वीडियो, यहाँ पे फाइल ऐप दिख रहा है, यहाँ पे लिंक ऐप दिख रहा है, तो यहाँ पे म्यूजिक लाइब्रेरी, माई म्यूजिक, न्यू, अगर न्यू बनाना चाहते हो ना दोस्तों, न्यू फोल्डर बनाना चाहते हो तो यहाँ से आप जो है बना सकते हो। ठीक है, इस प्लस वाले आइकन से आप यहाँ पे बना सकते हो कुछ भी नाम, यहाँ से एल्बम, आप क्रिएट एल्बम दिखा है यहाँ पे, न्यू एल्बम, यहाँ से आप जो है बना सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है म्यूजिक लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पे। म्यूजिक लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पे जाते जैसे यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे जो है वो वीडियो जो थी, शॉर्ट वीडियो, उसको मैंने म्यूजिक में बनाया, म्यूजिक में डाउनलोड किया है। तो यहाँ पे देखो सूरज रॉक्स कॉमेडी लिखा है ना, सूरज रॉक्स कॉमेडी, मगर इसका जो है टाइटल मैंने चेंज नहीं किया, रीनेम चेंज नहीं किया है। तो अब देखो दोस्तों, इसको हम यूज़ करते हैं। वीडियो को एंड तक देखना, फिर जाके आपको अच्छे से पता लगेगा, क्योंकि जो भी आजकल नई नई अपडेट आई हैं, तो यहाँ पे जो है आपको कोई परेशानी नहीं आती है कि नई नई अपडेट में, जैसे अगर आपको परेशानी आती है कि आपकी म्यूज़िक वॉइस नहीं आती है, म्यूज़िक की वॉइस नहीं आती है वीएन ऐप में, तो आप क्या करना है, वीएन ऐप को डिलीट करना और फिर डाउनलोड करना, दोबारा से अपडेट करना, फिर क्या पता आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखो मैं दिखाता हूँ आपको, उसके बारे में मैं दूसरी वीडियो बनाता हूँ, तो आज हम दिखा देते हैं आपको ये। तो हम जाते हैं, देखो ये यूज़ वाला ऑप्शन है, यूज़ वाले ऑप्शन पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब देखो यहाँ पे जो ऐसा ऑप्शन आ गया, ये देखो दोस्तों, यहाँ पे जो है अब इस पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो ओके वाला ऑप्शन है, कौन सा, ओके वाला ऑप्शन, यहाँ पे इस पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद अब देखो दोस्तों, यहाँ पे आपकी जो है वो म्यूजिक ऐड किया हमने, तो वो जो अब दिखाए थे हम आपको वॉइस कैसे आएगी। ठीक है, एंड तक देखना दोस्तों, वीडियो को देखना दोस्तों। अब यहाँ पे हम इसको स्टार्ट करते हैं, क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। ये देखो दोस्तों, आ रही है ना दोस्तों वॉइस, देखो दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं, आ रही है ना वॉइस, दोबारा से हम दिखा देते हैं, ये देखो। आपने कहा था अगर मैं पास होता हुआ तो आप मुझे शिमला घुमाओगे। देखा दोस्तों, ये है ना सूरज रॉक्स की वीडियो, शॉर्ट वीडियो है ना दोस्तों, तो इसकी वॉइस आ रही है। तो देखो दोस्तों, अगर नहीं आती है तो आप रीनेम चेंज करो, नहीं रीनेम चेंज करके भी अगर नहीं आती है तो फिर आपको क्या करना है, आपको वीएन ऐप डिलीट करना है। क्या करना है दोस्तों, वीएन ऐप डिलीट करना है, क्योंकि फिर जाके आपको आएगी, क्योंकि वहाँ पे जो है आपको वो जब भी आप अपडेट करते हो किसी चीज़ को, न्यू अपडेट आती है, तो उसमें जो है नए नए ऑप्शन आते हैं, तो उसकी वजह से आप जो है आराम से टेंशन के बिना म्यूज़िक ऐड करके तो आप जो है अच्छे से एडिटिंग कर सकते हो। और वीएन ऐप जो बहुत मस्त ऐप है एडिटिंग करने के लिए। तो दोस्तों ये जो है आज, तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी दबाना, जो भी वीडियो यहाँ से हम अपलोड करेंगे तो आप तक पहुँचती जाएंगी दोस्तों। चलते हैं, आज की वीडियो इतनी है।